क्या आपको भी यही लगता है कि तोते यानी कि पैरट सिर्फ हमारी बातों का रट्टा मारते हैं? तो आप बिल्कुल गलत हो। एक्चुअल में पैरट्स के पास एक खास वोकल ऑर्गन होता है जिसे सिरिनिक्स कहते हैं, और इसी की वजह से ये इंसानी आवाज की इतनी परफेक्ट नकल कर लेता है। पर ये सिर्फ कॉपी नहीं करते बल्कि शब्दों का मतलब भी समझते हैं। जैसे एलेक्स नाम का एक अफ्रीकन ग्रे पैरट था जो सिर्फ बोलता नहीं था, वो काउंटिंग कर सकता था, अलग अलग कलर्स पहचान सकता था और दिमाग के मामले में भी एक छोटे बच्चे जितना तेज था। अच्छा जी, ऐसा है क्या?